सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें लोग सड़क पर बिखरी बियर की बोतलों को उठाते नजर आ रहे हैं। मामला आंध्र प्रदेश के अनकापल्ली का है। यहां बियर की पेटियां लेकर जा रहा एक ट्रक हाईवे दुर्घटनाग्रस्त होकर सड़क पर पलट गया और ब्लॉकबस्टर बियर ब्रांड की पेटियां सड़क पर फैल गई। यह देखते ही लोगों की भीड़ इकट्ठा होने लगी। लोग वाहन चालक की मदद करने के बजाय बियर उठाने लगे।